मैकेनिकल इंजीनियर में आज आपको टीच करूंगा व्हाट इज रेफ्रिजरेशन साइकिल या रेफ्रिजरेशन होता क्या। पिछली वीडियो में मैंने डिस्क्राइब किया था रेफ्रिजरेटर क्या होता है, उसकी यूनिट क्या होती है। सो इस वाले वीडियो में हम रेफ्रिजरेशन की टोटल साइकिल की बात करेंगे। उसके अंदर हम सबसे पहला पोर्शन लेते हैं कंप्रेसर। कंप्रेसर मेनली होता क्या है, यहाँ पे जो ए है वो है सक्शन वाल्व, यहाँ से अपना जो भी रेफ्रिजरेंट है वो इधर आया। ओके, कंप्रेसर। अब मेनली कंप्रेसर काम क्या करता है, हाई प्रेशर वेपर होती है, हाई प्रेशर वेपर और हाई टेम्परेचर को जनरेट करता है हाई प्रेशर में। सो यहाँ पे प्रेशर गॉज लगा हुआ है। यहाँ से भी जो अगली नेक्स्ट है वो है कंडेंसर। कंडेंसर आपको पता ही है किसी भी चीज को कंडेंस करना। सो ये कंडेंस करता है हाई प्रेशर लिक्विड को लिक्विड में कन्वर्ट किया, हाई प्रेशर वेपर को सॉरी लिक्विड में कन्वर्ट किया। सो मेन कंडेंस हो गया अपना लिक्विड। इसके बाद आता है रिसीवर और विसल। मेनली रिसीवर और विसल का हम यह कह सकते हैं कि यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेंट हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे यहाँ पे स्टोर हो रहा है। ओके, यहाँ पे स्टोर हुआ कंप्रेसर, कंडेंसर, रिसीवर और विसल। इसके बाद आता है थ्रॉटल वाल्व। थ्रॉटल वाल्व, थ्रॉटल वाल्व का मैंने काम किया था, आपने फ्रिज वगैरह सभी जगह लिखा होगा कि फ्रिज की कितने पे वर्क कर रहा है, 5 पे, 3 पे, 2 पे। वो मेनली ये होता है थ्रॉटल वाल्व। इसको रेफ्रिजरेंट कंट्रोल वाल्व भी कह सकते हैं। ये मेनली काम क्या करता है, यहाँ से जो भी लिक्विड पास होगा वो लो लिक्विड प्रेशर पे पास होगा। ओके, यहाँ से लो लिक्विड, अब वो जैसा सूट करे उस टाइप से अपने लिक्विड हाई लो पे भेजेंगे। सो हमने यहाँ पे लो लेवल लिक्विड यहाँ से भेजा, ये जाएगा इवेपरेटर में। ये इवेपरेटर बना हुआ है और इसके बाहर बना हुआ है फ्लैश चैम्बर। फ्लैश चैम्बर या इसको इंसुलेटेड ऑफ कोल्ड चैम्बर भी कह सकते हैं। ये मेनली क्या होता है, फ्रिज जो होता है उसका जो डब्बा बना होता है जिसके अंदर अपने चीजें स्टोर करते हैं। ओके, चीजें जो भी स्टोर करते हैं वो मेनली होता है इंसुलेटेड कोल्ड चैम्बर। मतलब हमको कोई भी चीज ठंडी करनी तो इस चैम्बर के अंदर ही होगी। इसके अंदर इवेपोरेशन प्रोसेस टेक प्लेस होती है। यहाँ से लो प्रेशर लिक्विड गया, फिर यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसे पार्टिकल होते हैं जिनका टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, होता बहुत कम है, लेकिन ये जो रेफ्रिजरेंट है उसके लिए बहुत ही ज्यादा टेम्परेचर का यहाँ पे एनवायरमेंट है। सो ये जो लो लिक्विड लेवल लो लिक्विड जा रहा है ये यहाँ से इवेपोरेटर में पास हुआ और यहाँ से जैसे ही निकलेगा ये कन्वर्ट हो जाएगा वेपर की फॉर्म में। मीन्स अंदर जो भी हीट थी उसको ऑब्जर्व करके वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, वेपर में कन्वर्ट हो गया। इसके बाद यहाँ पे भी डायरेक्टली वापस कंप्रेसर में आएगा। सो ये जो प्रोसेस है ये बार बार चलती है, चाहे हमारा फ्रिज हो, एसी हो, सभी में ये प्रोसेस चलती है। देखिए रेफ्रिजरेशन साइकिल इसको बोलते हैं। सो कोई भी डाउट हो आप बिल्कुल कमेंट कीजिए। आप जो भी कमेंट करेंगे मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। आई होप दिस टाइम यू लाइक इट। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ सीखने को मिला हो सो प्लीज आप सब्सक्राइब कीजिए। और हमारी पुरानी वाली जो वीडियो है व्हाट इज यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन एंड व्हाट इज रेफ्रिजरेशन, ओके, सो उसको देखिए। इसके बाद ये देखिए, और ये नॉन टेक्निकल और टेक्निकल लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल है क्योंकि आज की जनरेशन में हर घर में फ्रिज होता है, एसी होता है। सो ये प्रोसेस समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करेंगे अगले लेक्चर में हम बात करेंगे व्हाट इज एंथैल्पी, एंट्रोपी एंड प्रेशर। उसके बीच में जो ग्राफ बनता है रेफ्रिजरेशन साइकिल का उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और आपके दिमाग में कोई भी क्वेरी हो वो मुझे कमेंट्स के थ्रू मुझे बताइए, मैं वो वाला वीडियो बताऊंगा। क्योंकि ये जो टॉपिक है ये मुझे कमेंट में सजेस्ट किया था कि व्हाट इज रेफ्रिजरेशन, इसको आप समझाइए अच्छे से। सो ये मैंने समझा दिया। अगले लेवल में एंट्रोपी, एंथैल्पी और प्रेशर की बात करेंगे। सो ओके, थैंक यू।